Good evening to all of you, and to say how grateful I am to the Indira Gandhi National Open University for inviting me for a wonderful event, very prestigious event. I have the highest regard for your institution, and I've been your partner for many years. And therefore, I understand the value which you are giving to the society. Also, that you're ahead of the time. Today, everything's becoming virtual. But you were virtual for decades. And therefore, I want to say thank you for being who you are and the kind of contribution you have given to the society as a whole and the nation. You've been truly virtual educators of the not only the country, but you're all over the world. I was telling Dr. Professor Nageshwar Rao yesterday in my conversation how as IG Prison in 1993, IGNOU was the first institution I invited to come to Tihar. When I took over as IG Prison, your file was pending for months together. This is the first file I almost cleared because I believed that education is the biggest builder of any nation. And if I have to reform anybody, education is the doorway and the key. So IGNOU, along with National Open School, IGNOU and NOS, I invited immediately to start working with the prisoners in Puducherry, in Tihar. And the good news is that ever since you entered Tihar jail to educate the prisoners, they did lots of courses. They did BBA, they did MA, they did MCA, they did BCA. They did many courses from the, thanks to IGNOU, and they qualified, they got certified, they got certifications because I kept hearing after I left in 95, and that it spread to all over the country. And you are charging no fees as per your policy. You are charging no fee for any prisoner who is getting educated by from IGNOU inside the prisons around the country. I think this is the most unique program internationally anywhere. So as I said, moment I got your invitation, I felt very nice. I felt very blessed. You gave me an opportunity to thank you in this way, though I've been. Similarly, my two NGOs, my two non-profit organizations, which I started three decades ago, 125 years ago, called Navjoti India Foundation and India Vision Foundation. You'll be happy to know that we are running community colleges by the scheme you gave us many years ago. And we are still loyal to that scheme. We are loyal to the scheme, and community colleges continue to flourish as a part of skill development programs. So that's what the kind of relationship I've had. So I want to say thank you, Dr. Nageshwar Rao, your vice chancellor. I want to thank the organizers, Professor Neeti Agarwal, Professor Nayantara Padhi, and both of the School of Management Studies of this university. You've asked me to speak on essential leadership for the new world of work. Now, you have chosen a subject which is very dear to my heart, because I have always believed that this world requires the right kind of people at the right places and the right kind of people with the right kind of skills. This is the key. And the right kind of people with the right kind of skills is leadership, is to me the leadership. People who are role models, people who know their purpose of life, who understand a sense of responsibility, who've got character values, and who people look up to. This is leadership. Leadership is one who leads his own or her own life correctly, leads his own life, and then encourages and leads others' lives, helps others lead better lives. To me, leadership begins with you. I have a few slides for you. I've culled out my research because I'm a regular student of leadership, and I've selected very good, interesting quotes for you, which is actually a development of my thought. And I do understand that this is a very valuable lecture. I also wish to tell you that I'm also a teacher at heart. I started my career as a lecturer in Khalsa College for Women, Amritsar, and I was a student of political science and teaching political science. I'm also master's in political thought, and therefore my subjects have been liberal arts.
I also did a postdoctoral work in the area of domestic violence and drug abuse. So my field is also all about liberal arts, and management and leadership has been part and parcel of my learning. When I was doing political thought, I was reading about Plato, Aristotle and Socrates as to how did they lead. How did they lead society? How did they think? So political thought was my favorite when I used to be a student. So I have come from my own research as to what I think are the leadership qualities. And I will try and present you certain few slides so that you can see and you can hear and you can read. That means I have all your five senses with me. Not just see me, just not hear me and forget me. No, no. You will read, you will read, you will hear, you will see and you will feel. I think that is for me the message of leadership. Here is the first slide. Now, let me share with you what this says. It says the most powerful leadership tool you have is your own example. We start thinking that we can be different and we can say something else and do something else. We have a different audio and a different video. Leadership is not a different audio and different video. Leadership, there's an alignment between what he or she says and what or she does. If the leadership believes that students should not smoke, then the teacher has no right to smoke. Has no right to smoke and teach, has to be a non-smoker himself. So leader has to live as to what he says. Therefore, the most powerful leadership tool, therefore, is your own example. You are wanting to be everybody to read a lot, then you have to be also a student. A leader, so a teacher has to be also continue to be a student as a learner. Therefore, is your own example. I'm beginning with. And when does this begin? This begins only when this begins small. Your own example start beginning when they are small. Means how do you grow? How do you groom? I'll come through it. So my therefore opening statement of the leadership tool, whether it is now or it is in the new world, this is not going to change. On the contrary, it will become more compassionate, more intense, and more emotionally connected. So it is you, leadership tool to have you is your own example. Therefore, your own audit is important, my friends. Who are you? Who are you? What are your strengths? And what are your weaknesses? What are your weaknesses and what is that saying and what you're doing? It's like your own listening and your own conduct and character. Let's go to the next slide. Now, the next slide, my friends, is the best leadership lesson I learned. It says, before you are a leader, success is all about growing yourself. When you become a leader, success is about growing others, which means apna growth. अपना ग्रोथ और अपना ग्रोथ कैसे होता है होमवर्क करने से पढ़ने से लिखने से कर्मों से सोच से पर्सनालिटी डेवलपमेंट से कैरेक्टर बिल्डिंग से और जब आप ये करते हैं फिर उसके बाद अपने लिए नहीं आप जीते आप दोनों के लिए जीते यू लिव फॉर अदर्स एज वेल एंड दैट यू स्टार्ट क्रिएटिंग न्यू लीडरशिप यू आर ग्रूमिंग यू आर मेंटरिंग ये आपका काम है एज ए लीडर अपना मेंटर भी करना करके एक लेवल पे लाना फिर अपना एक्सपीरियंस दूसरों को देना सेल्फिश स्वार्थी जीवन नहीं बताना लेकिन देने वाला जीवन बताना इट इज रेगुलरली मेंटरिंग सो सक्सेस इज अबाउट ग्रोइंग अदर्स सक्सेस इज ऑल अबाउट ग्रोइंग योरसेल्फ मींस आप पढ़ो आप लायक बनो आप सीखो और आप सिखाओ तो ये लीडरशिप इसको कहते हैं हम लोग सोचते हैं अब मैंने पीएचडी कर ली इसीलिए आप कहते हैं कि पेपर राइटिंग इज़ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट फॉर टीचर्स कि वो लिखते रहें पढ़ते रहें कंट्रीब्यूट करते रहें बुक्स लिखें आर्टिकल्स लिखें क्योंकि उनकी ग्रोथ भी है और उसी तरीके से वो नॉलेज में दूसरों को भी ग्रो करते सो अब मेरा ये नेक्स्ट स्लाइड है लीडर इज वन हु नोज द वे गोज द वे And shows the way. जब वो knows the way का मतलब वो जानता है कि मैं यहाँ पर क्यों हूँ मेरा दफ्तर ये मेरा पर्पस क्या है जैसे मैं लेफ्टिनेंट गवर्नर जैसे मान लीजिए मैंने प्रिजन की बात अभी की एज आईजी प्रिजन मुझे पता है कि मैं किस लिए आई हूँ अगर मुझे पता ही नहीं कि मैं किस लिए आई हूँ और मेरा मकसद ऊंचा नहीं है पर्पस नहीं है तो मैं दूसरों को क्या रास्ता दिखाऊंगी अगर मैं खुद ही रास्ता खो दिया बट इफ आई नो कि मैं यहाँ
प्रिजन में आईजी बनके एज ए लीडर आई हूँ दूसरों को सुधारने के लिए, तो मैं फिर मेरा रास्ता मेरे कदम वही होंगे जो सुधारक होंगे, ताकि मैं फिर दूसरों को शिक्षा का राह दिखाऊंगी, क्योंकि मैं रास्ता दिखाऊंगी, क्योंकि मैं सुधारने आई हूँ, इसीलिए इग्नाओ को लाऊंगी, क्योंकि फिर मैं आई विल नाउ नो हाउ टू डू इट। सो ये है नेक्स्ट। आई विल लीडर वो है जो अपना काम जानता है, वे आउट गोज उस रास्ते पे चलता है और दिखाता है रास्ता, वो जानता है, उसको रास्ता दिखता है। ये स्लाइड मैंने आपके लिए बनाया कि लीडर्स डोंट फोर्स पीपल टू फॉलो, दे इनवाइट देम टू अ जर्नी। हम लोग उनको किसी को जबरदस्ती नहीं करते कि हाँ मुझे फॉलो करो। महात्मा गांधी जी ने किसी को जबरदस्ती कहा था उनका पीछा करो? कहीं नहीं। लोग अपने आप वैसे कहते थे ना, अकेला चरा चला मेरा कारवा बनता गया। जो अच्छा लीडर होता है, अच्छा टीचर होता है, और लोग उसको अपने आप फॉलो करते हैं, कोई जबरदस्ती नहीं करता है, जबरदस्ती नहीं होती है, इट इज वेरी वेरी टू वो इनवाइट नहीं करता, लोग अपने आप आते हैं। ये लीडर की काबिलियत होती है कि जो दे डोंट फोर्स द पीपल, दे गो द वे। ग्रेट लीडर्स डोंट टेल यू वॉट टू डू, दे शो इट्स टू बी डन। नेक्स्ट पॉइंट ये है कि जो ग्रेट लीडर्स होते हैं, दे डोंट टेल यू वॉट टू डू, वो सिखाते हैं कि ऐसे करो, वो बता देते हैं कि ये करना चाहिए आपको, लेकिन उनको बोलते फिर अब अपने आप करो, अपने आप करो, क्योंकि जब आप अपने आप करोगे, ऐसे ही अब आप देखोगे हमारे स्कूल की एजुकेशन पॉलिसी में यही तब्दीली आ रही है, नेशनल एजुकेशन पॉलिसी में करके सिखाना, इट्स डूइंग नॉट नोइंग। इफ यू सी एंड इफ यू हियर देन इट इज 20% to 15% रिटेन, बट वेन यू डू इट इज 90% रिटेन। सो इट्स ओनली नॉट हियरिंग, इट्स नॉट जस्ट सीइंग, इट्स नॉट इवन टेस्टिंग। तो बहुत मजेदार है, क्योंकि आपको जब टेस्ट कर लिया खाने को तो एक्चुअली पता चल गया कि खाना कैसा है, लेकिन खाना जब बनाओगे तब आपको पता चल जाएगा कि खाना एक्चुअली बनाया कैसे जाता है, इसीलिए तो स्वाद था। सो फ्रेंड्स, लीडरशिप इज वॉट टू डू, दे शो यू हाउ टू इट्स डन, कैसे, और उसको बोलते तुम करो। इट्स दैट इज वॉट प्रैक्टिकल्स आर फॉर। प्रैक्टिकल्स इसीलिए क्लासेस होती है कि अपने आप करो, अपने आप जब करोगे अपने आप, जैसे रॉक क्लाइंबिंग, हम लोगों को पुलिस ट्रेनिंग में रॉक क्लाइंबिंग, हमको पुलिस ट्रेनिंग में ये थोड़ी बताया था घोड़े पे ऐसे चला जाता है, ऐसे ऐसे होता है घोड़ा चलना। नो, यू राइड द हॉर्स, यू फॉल ऑफ द हॉर्स, द राइस गैलप्स विद यू, बट यू राइड द हॉर्स, एंड व्हेन यू राइड द हॉर्स यू स्टार्ट कंट्रोलिंग द हॉर्स, एंड द कंट्रोल हॉर्स ऑल्सो नोज हु द लीडर इज। हॉर्स इज नॉट द लीडर, you as a rider is the leader. So leadership is not a title, it's a behavior, you live it. So leadership is not a title friends, it's a behavior, you live it. Maine bahut horse riding ki hai Indian Police Service Academy mein, mujhe pata hai ki horse pehchanta hai kaun dar raha hai aur kaun nahi dar raha hai. Oh, ghoda bada chalak hota hai aur wo ghor jor darta hai usko gira deta hai, usko hila deta hai. तो और जो उसकी हिम्मत रखे, उसके लेग्स अपने आसपास रखता है और उसकी लगाम को हाथ में रखता है, ही इज द राइडर, अदरवाइज इट इज द हॉर्स विच ड्राइव्स यू अवे। सो लीडरशिप इज नॉट अ टाइटल, ये भी याद रखना, इट्स अ बिहेवियर। ये सोचते हैं मैं तो लीडर हूँ नहीं क्योंकि मैं हेड ऑफ द डिपार्टमेंट नहीं हूँ, अरे टाइटल नहीं है, ये पढ़ा कैसे रहे हो? क्या गांधी जी का कोई टाइटल था, प्रेसिडेंट ऑफ द नेशनल प्राणा कांग्रेस? नो। मदर टेरेसा को टाइटल थे? ये टाइटल्स के बिना थे, जितने स्वामी विवेकानंद के टाइटल्स थे उनके पीछे लोग पीछे लगे हुए थे, क्योंकि टाइटल नहीं थे, देवर इट्स अ बिहेवियर देवर लिविंग इन। सिमिलरली लीडरशिप इज द कैपेसिटी टू ट्रांसलेट विजन इन टू रियालिटी। जब तक लीडर की विजन नहीं है और उसको रियलिटी में बदलने की हिम्मत नहीं है, वो लीडर नहीं है। मैं आपको एक छोटा सा उदाहरण देती हूँ अपना। जब मैं मुझे पोस्टिंग मिली एडमिनिस्ट्रेटर लेफ्टिनेंट गवर्नर पुडुचेरी की मिली, तब मैं सोचने लगी कि मैं पुडुचेरी में क्यों जा रही हूँ, मेरा मेन मकसद क्या है। प्रधानमंत्री जी ने मुझे बोला, डॉक्टर राव इज दैट मिस्टर अग्रवाल समबडी, तो मुझे प्रधानमंत्री जी ने बोला किरण वहाँ जाके LG ऑफिस में जाके वहाँ पर देखना, खर्चा को ठीक रखना, फाइनेंशियल मैनेजमेंट संभालना, क्योंकि शायद उनके पास फीडबैक था कि पांडिचेरी में फिनेंशियल मैनेजमेंट को थोड़ा बेटर होना चाहिए। तो उन्होंने कहा जाके देखना, द वर्ड ही यूज वॉज फिनेंशियल प्रूडेंस।
उन्होंने तो मुझे एक रास्ता दिखा दिया कि वहां जाके देखना, फाइनेंशियल प्रूडेंस रहे। लेकिन मेरे मन में एक और बात आई कि मैं वहां फाइनेंशियल प्रूडेंस तो करूंगी, लेकिन वो तब होगी ना अगर सभी का भला होगा, सब में खुशहाली होगी, तभी मैं ऐसे कुछ। इसका मतलब मैं मनी हैज टू बी स्पेंट इन द राइट वे फॉर व्हाट, फॉर प्रॉस्परस फ्यूचर। तो मैंने एक मिशन स्टेटमेंट बनाया, आते ही लैंड करने से पहले एज एलजी ऑफिस मैंने पहले आते उतरते ही मंत्र दिया अपने पांडिचेरी को कि हम लोगों का एक मंत्र होगा प्रॉस्परस पुडुचेरी। सारे जने बोलो प्रॉस्परस पुडुचेरी। तो इसका मतलब जो भी हम करेंगे, जो भी कहेंगे, जो भी खर्चा करेंगे, जो भी पॉलिसी बनाएंगे, जो भी ट्रेनिंग देंगे, उसका मकसद होना चाहिए प्रॉस्परस पुडुचेरी। प्रॉस्परस पुडुचेरी मीन्स जो भी लोग पुडुचेरी में है उनका सब में उद्धार हो, उनका विकास हो और उनका उनको खुशहाली मिले। प्रॉस्परस मीन्स खुशहाली। सो इट इज अ विजन। ये विजन गांधी जी का सपना क्या था? देश को आजाद करना। और कैसे उन्होंने रियलिटी में लाया? सो आपने देखा मार्टिन लूथर किंग का क्या सपना था? विजन इनटू रियलिटी। जितने विवेकानंद जी का क्या था? कि सब जगह मानवता का प्रचार हो। सो ये विजन इनटू रियलिटी। जो भी आज हम लीडर्स को याद करते हैं, और आज भी सरदार पटेल जी का आज वो है, इट्स अ मेमोरी डे, उनका आज का डेथ एनिवर्सरी। उनकी क्या विजन थी? यूनाइटेड इंडिया। और क्या छोड़ के गए? यूनाइटेड इंडिया हमें, हमारे लिए सारे किंगडम्स को, जो भी राजस्व थे उनको जोड़ के गए। दे ट्रांसलेटेड दिस इनटू रियलिटी। ही इज, दैट इज व्हाई ही इज अ पर्सन हु इज कॉल्ड द आयरन मैन ऑफ इंडिया। फिर ट्रू लीडर कौन है? ट्रू लीडर इज अ गिवर। ट्रू लीडर खाने वाला खुद नहीं, ट्रू लीडर लास्ट में खाता है। ट्रू लीडर पहले खुद बाद में खाता है, पहले दूसरों को खिलाता है। सो ट्रू लीडर इज अ गिवर, नॉट अ टेकर। जो लीडर पहले टेक करता है वो लीडर नहीं है। लीडर वो है जो पहले दूसरों को देता है फिर अपने लिए रखता है। सो ही इज अ टेकर, गिवर एंड नेवर अ टेकर। सो ये है लीडरशिप के, ये सारा कुछ चरित्र है। सो लीडरशिप कोई कुर्सी थोड़ी है, ये मेरी कुर्सी थोड़ी है लीडरशिप। लीडरशिप तो आदतें हैं, लीडरशिप तो चरित्र है, लीडरशिप तो एक सोच है। लीडरशिप कुर्सी तो ये है, ये सोच और आदतें को आप प्रकट करो। दैट्स व्हाट द चेयर इज गिवन, ताकि बैठ के यहाँ ये काम करो, ना कि कुर्सी पे बैठ के अब मैं लीडर बन गया, अब मेरी मर्जी, अब मेरे लिए जलेबी लाओ खाओ, लाओ तुम भूखे मरो, और मेरा मुझे इतनी रिश्वत दो, बाकी जो करो। नॉट लाइक दिस, ये लीडरशिप नहीं है। सो लीडरशिप इज अ ट्रेट। ये मेरी बुक से है, लीडरशिप इज अ ट्रेट, मेरी बुक बायोग्राफी कॉल्ड आई डेयर। उस बायोग्राफी में से ये मैं आपको पढ़ के सुनाती हूँ। इसमें लिखा है लीडरशिप इज अ ट्रेट जो कि एंटेल्स रिस्पॉन्सिबिलिटी, नॉट मेरली अ पोजिशन। इट इज अ वर्कशॉप फॉर डूइंग थिंग्स एंड गेटिंग थिंग्स डन। डूइंग करो फिर गेटिंग थिंग्स डन करो। टफ टाइम्स गो बट द टफ स्टेज ऑन। ये है लीडरशिप। अब कोविड आया, साइक्लोन आया, कोविड को काबू में आज सारे देश ने, हमारे देश के नेतृत्व ने कोविड को कंट्रोल किया ना। कैसे किया? कंपेयर टू ऑल अदर स्टेट्स, जिस तरीके की लीडरशिप में क्लैरिटी थी कोविड के वर्क में, हमें रोज वीडियो कॉन्फ्रेंस, कभी होम सेक्रेटरी कर रहे हैं, कभी कैबिनेट सेक्रेटरी कर रहे हैं, कभी प्राइम मिनिस्टर खुद चीफ मिनिस्टर साहब से बात सबसे कर रहे हैं, ये सारी थी। सो लीडरशिप एक एंटेल्स रिस्पॉन्सिबिलिटी। किस तरीके से उन्होंने रिस्पॉन्सिबिलिटी करी? नॉट मेरली अ पोजिशन। इट इज़ अ वर्कशॉप फॉर डूइंग थिंग्स एंड गेटिंग थिंग्स डन। टफ टाइम्स आते हैं लेकिन टफ टाइम्स डू नॉट स्टे ऑन, टफ पीपल स्टे ऑन। कोविड को किस तरीके से, अब वैक्सीनेशन आ रही है, कोविड आया लेकिन अब वैक्सीनेशन आई, अब साइंटिस्ट आए और अब वैक्सीनेशन की तरफ जा रहे हैं। सो ये है लीडरशिप। आज कोविड हो, साइक्लोन हो, ये बहुत सारे उदाहरण आप सबके सामने आ रहे हैं, जो आप देख, जितना देखोगे लीडरशिप आपको मिलेगी। इफ योर एक्शंस, ये नेक्स्ट आया है कि इफ योर एक्शंस इंस्पायर अदर्स टू ड्रीम मोर, लर्न मोर, डू मोर, बिकम मोर, यू आर अ लीडर। तो अगर आपके एक्शंस जो हैं दूसरों को इंस्पायर करते हैं, उनको विजन देते हैं, उनमें जागृति, एक इच्छा शक्ति महसूस करते हैं कि उनको और अच्छा करना है, तो आप देखेंगे कि ये है लीडरशिप। दिस इज अनदर फॉर्म, ये किसने कहा? क्विंसी एडम्स ने। अब ये देखिए दो उदाहरण है लीडरशिप के। एक उदाहरण है बॉस, वो क्या कहता है? चलो
चलो चलो आगे चलो। वो कहता है हम चलो, लीडर आगे है और बाकी पीछे है, वो आगे है, ये लीडर ऊपर से हुक्म दे रहा है चलो चलो चलो, चाबुक लगाता है चलो, और वो चल रहे हैं और यहाँ का लीडर है आगे, सबसे आगे, वो सबसे आगे, ये देखो वो लीडर सबसे आगे और यहाँ का लीडर यहाँ बैठा है और ये लीडर सबसे आगे, ये देखिए ये सबसे आगे, दिस इज द लीडर, ये लीडर है और ये बॉस है। सो आपको बॉस बनना है क्या, आपने लीडर बनना है, लीडर सबसे आगे बॉस सबसे पीछे और हिल भी नहीं रहा, हिल भी नहीं रहा वहां से, दिस इज द लीडरशिप एंड द बॉस, दिस इज द डिफरेंस बिटवीन लीडरशिप एंड द बॉस। फिर देखो स्टीवन कवी ने क्या कहा, इतना अच्छी बुक में मिला उसने लीडरशिप के बारे में, उसने कहा कि लीडरशिप इज कम्युनिकेटिंग अदर्स वर्थ एंड पोटेंशियल सो क्लियरली दैट दे आर इंस्पायर्ड टू सी इट इन देमसेल्व्स। कम्युनिकेशन बहुत इंपॉर्टेंट है, स्टीवन कवी की बुक है ना हैबिट्स सेवन, बहुत ब्रिलियंट हैबिट्स, स्टीवन कवी की बुक पढ़ने वाली है, उन्होंने कहा है इट इज टू कम्युनिक इंस्पायर अदर्स, कम्युनिकेट करो कि आप उनको इंस्पायर करो कि वो भी जिंदगी में आगे चले, और कम्युनिकेट करो, दैट मीन्स जो टीचर एक अपने स्टूडेंट्स को विजन देता है कुछ बनने के लिए, जैसे मेरे पेरेंट्स मुझे, मेरे टीचर्स मेरे स्कूल में बनने कर, बड़े होकर कुछ बनना, स्कूल का नाम रोशन करना, माँ बाप कहते थे बेटे बनना, अपनी जिंदगी को खुद चलाना, टीचर्स मारे मेरे सीनियर्स मेरे बॉसेस भी कहते थे ऑफिसर बनना, तो ऐसे जो सारी इंडियन पुलिस सर्विस का नाम रोशन करना, इसको इंस्पिरेशन कहते हैं, और मगर कम्युनिकेट करते थे, ये नहीं कहते चुप रहते थे, दे यूज टू कम्युनिकेट। हम लोग एज लेफ्टिनेंट गवर्नर हम व्हाट्सएप ग्रुप बना के कम्युनिकेट करते हैं, रोज एक दूसरे को इंस्पायर करते हैं ताकि हम में सब में हिम्मत जागे रोज उठ के कुछ बनने की। सो ट्रू लीडर्स कौन होते हैं, ट्रू लीडर्स ये होते हैं, ट्रू लीडर्स ऑलवेज प्रैक्टिस द 3 R's, रेस्पेक्ट फॉर सेल्फ, रेस्पेक्ट फॉर अदर्स, रिस्पॉन्सिबिलिटी फॉर ऑल देयर एक्शंस, एनोनिमस। सो ये 3 R है, वो दूसरों की रिस्पेक्ट भी करते हैं, अपनी रिस्पेक्ट भी करते हैं और जिम्मेवारी भी लेते हैं, दीज आर 3 R's, वो अपनी रिस्पेक्ट भी करते हैं, दूसरों की भी रिस्पेक्ट करते हैं और जिम्मेवारी भी लेते हैं, दे टेक रिस्पॉन्सिबिलिटी फॉर ऑल देयर एक्शंस। ये नहीं कि अब साइक्लोन में फेल हो गया, कोविड में फेल हो गया, इसी ने काम नहीं किया, इसको करो सस्पेंड, या इसको इसी ने नहीं किया होगा, अरे तुमने गाइड नहीं किया, तुमने कम्युनिकेट नहीं किया, तुमने कोई रिसोर्सेज नहीं दिए, तुमने उनको कोई समझाया नहीं, तुमने टीप, तो अब आप उनके ऊपर दोष दे रहे हो, नो, दे रिस्पेक्ट अदर्स, दे रिस्पेक्ट देमसेल्व्स एंड देन दे take responsibility for their actions. आओ देखते हैं वो क्या कहती है इंदिरा नुई लीडरशिप के बारे, let's see what she says. She says, leadership is hard to define and good leadership even harder. But if you can get people to follow you to the ends of the earth, you are a great leader, by इंदिरा नुई. हाँ, so अगर आप लोग आपको follow करने को तैयार है तो आप leader हैं, अगर आपको कहते अच्छा ही हुआ चला गया, सत श्रीकार, बड़े लोग वेट करते हैं कब जाएगा, जल्दी जाए, वो लीडर नहीं है, वो तो पोजीशन को ऑक्यूपाई करने वाले हैं। लेकिन अगर कहे सर आप मत जाना, आपकी क्लास हमें बहुत अच्छी लगती है सर, आप बहुत अच्छी तरह पढ़ाते हैं, सर आप मत जाना, आप जाएंगे तो फिर हमारा हमें कौन समझाएगा, दैट्स लीडरशिप। जब आपको कहा जाए आप मत जाना, ना कि कहा जाए जल्दी जाओ जल्दी जाओ, यू आर नॉट अ लीडर, आप पोजीशन को ऑक्यूपाई करो। सो ये लीडरशिप के चिन्ह हैं, जब आपको लोग मिस करें, लोग कहें कि आप रुकिए, हमको आपकी जरूरत है। और एक दो और स्लाइड रह गए, फिर मैं आपके लिए समिंग अप कर दूंगी। लीडरशिप इज ऑल अबाउट पीपल, इट इज नॉट अबाउट ऑर्गेनाइजेशंस, इट इज नॉट अबाउट प्लान्स, इट इज नॉट अबाउट स्ट्रेटजीज, इट इज ऑल अबाउट पीपल, मोटिवेटिंग पीपल टू गेट द जॉब डन, यू हैव टू बी पीपल सेंटर्ड। आपने मुझे सब्जेक्ट दिया नया, आपको पता है जितनी भी मैंने इकोनॉमिक टाइम्स में जब मैं पढ़ती हूँ, हर कंपनी आज पीपल ओरिएंटेड है, पीपल अपस्किलिंग कर रही है, क्योंकि उनको पता चल गया ये स्किल्ड लोग नहीं गए, अब कितनी माइग्रेंट लेबर हुई, कितनी देर इकोनॉमी इफेक्ट हुई, क्योंकि काम करने वाले असली ये थे चले गए, उनको रियलाइज किया अरे असली तो भागीदार तो ये हैं, हमने इनको जाने दिया, वेयर इज दीज आर द स्किल्ड पीपल हु लेफ्ट, नाउ दे आर अपस्किलिंग द पीपल, दे आर लुक। और आपको याद है जब कोविड हुआ था तो प्रधानमंत्री जी ने ये कहा था, पहली इमीडिएट स्टेटमेंट थी, कोई कंपनी इनको ले ऑफ ना करे,
इनकी जॉब्स मत जाए, इनके घर चलने देने, इनको अपस्किलिंग करें या किसी तरीके से लुक आफ्टर द पीपल. सो लीडरशिप वॉज नॉट सेइंग प्रोडक्शन चलाएं किसी तरीके से. ये था, ये कहा जा रहा था अपने अपने लोगों का ध्यान रखना. और आपको खुशी होगी जान के कि मेरी दोनों संस्थाएं ने किसी व्यक्ति को ले ऑफ नहीं किया. हमारे पास सारी ग्रांट एड आती है, हम भी फंड्स कलेक्ट करते हैं मेहनत कर करके, अपने गुडविल को करते हैं और अपने ट्रस्ट से लोगों से हेल्प लेते हैं, प्रोजेक्ट्स लेते हैं और बड़े अच्छे अच्छे लोग हमें, कंपनीज हमें, कॉर्पोरेट हेल्प करती हैं. किसी को ले ऑफ नहीं किया, किसी को ले ऑफ नहीं किया, कोई तनख्वाहें नहीं कटी. एनजीओ होते हुए हमारे पास कोई ऐसी इनकम नहीं थी, हमने अपने आप को ऐसे मैनेज किया जिसमें हमारे किसी एनजीओ को के किसी का जॉब नहीं गया. सो पीपल ओरिएंटेड. अब सिचुएशन आ चुकी है वर्किंग फ्रॉम होम, इट्स अबाउट पीपल एंड द स्किल, स्किल एंड द पीपल. आप सिर्फ स्किल की बात नहीं कर सकते, यू हैव टू वर्क ऑन द पीपल. सो योर फर्स्ट टारगेट ऑफ एनी वर्क इज वेलफेयर ऑफ पीपल and their skill. So skilling, upskilling and the people is most important. Uske accordingly aap apni strategy banayenge. So great leaders kaun hai? Great leaders are confident, connected. वो कॉन्फिडेंट होते हैं, छोटी उम्र से कॉन्फिडेंस गेन करते रहते हैं बाई डूइंग. वो कनेक्टेड होते हैं, कमिटेड भी होते हैं और करेजियस होते हैं. बहादुरी जो ग्रेट लीडर्स हैं, दे हैव टू बी कॉन्फिडेंट. ये फोर सीज हैं, कॉन्फिडेंट, कनेक्टेड. कनेक्टेड कैसे? कम्युनिकेट करें, अपना फ़ोन नंबर दीजिए, व्हाट्सएप करिए, ईमेल करिए, आप बातचीत करिए, फ़ोन करिए, मिलते रहिए, आप कनेक्टेड रहिए. और कमिटेड मतलब आप जिस पर्पज़ के लिए यहाँ आए हैं, जिस पर्पज़ के लिए आप, उसके लिए कमिटेड हैं. आप कहीं जो बदला बदली नहीं करेंगे आप, और आप करेजियस, रिस्क टेकिंग रहेंगे, हिम्मत करेंगे, निर्णय लेके निर्णायक लेंगे और आप रिस्क टेकिंग रहेंगे ताकि आप लोग, आप हिम्मत दिखाएं दूसरों को. फाइनली ये लास्ट स्लाइड है कि मैनेजमेंट इज डूइंग थिंग्स. मैनेजमेंट क्या है? डूइंग थिंग्स राइट. ये है स्किल्ड कि आप चीजें ठीक करते हो. लेकिन लीडरशिप इज डूइंग द राइट, डूइंग इट राइट. लीडरशिप इज डूइंग द राइट, जो राइट है वो करेंगे. मैनेजमेंट क्या है? इज डूइंग द राइट थिंग्स राइट. उनको अकाउंट्स ठीक आता है, उनको बुक्स ऑफ अकाउंट्स ठीक आता है, उनको पढ़ाना ठीक आता है और आप उनको, मुझे काम करवाना आता है. लेकिन मैं खुद क्या कर रही हूँ? डूइंग थिंग्स राइट. क्या मैं निर्णय ठीक ले रही हूँ? क्या उनको मार्गदर्शन दे रही हूँ? क्या मैं उनकी वेलफेयर की चिंता कर रही हूँ? क्या मैं उनकी ट्रेनिंग कर रही हूँ? इज डूइंग द राइट थिंग्स. This is the main thing. Management is doing things right, but the leadership is doing the right things. चाहे वो कितनी ही कोई भी रिस्क का हो, आप उसके लिए रिस्क लो, क्योंकि आपका काम है, आप लीडरशिप है, आप मैनेजमेंट नहीं है. मैनेजमेंट ने तो ठीक से बात काम करना है, लीडरशिप ने डूइंग उसको बचाना है. अगर उसने गलती नहीं की, उसको कोई गलत मैसेजेस आ रहे हैं, उसके रास्ते में आना है, उसको प्रोटेक्ट करना है, ये आपका काम है. दिस इज ऑल लीडरशिप. तो मुझे ये स्लाइड्स मैंने आपको दिए हैं, वो पहले स्लाइड्स आपके ख़राब हो गए, अब आप उनको ठीक कर लेना. मैं अगर आप चाहें तो मैं दोबारा आपको फ्रेश स्लाइड्स भेज दूंगी ताकि आपकी जो रिकॉर्डिंग है वो ठीक हो जाए. क्योंकि मुझे पता है कि इंदिरा गांधी नेशनल ओपन यूनिवर्सिटी के लिए ये पॉडकास्ट बनते हैं, ट्रेनिंग मॉड्यूल्स बनते हैं, क्योंकि मैंने खुद कई ट्रेनिंग मॉड्यूल्स इग्नाओ के देखे हुए हैं और आपके कई कोर्सेज यूपीएससी के स्टूडेंट्स भी देखते हैं. सो मुझे इन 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 लेक्चर्स की बड़ी वैल्यू है. मैं आपका एक बारी फिर से डॉक्टर राव आपका धन्यवाद करती हूँ कि आपने मुझे यहाँ बुलाया. नीति आपको, प्रोफेसर अग्रवाल को और प्रोफेसर नयनतारा पाडी जी को और अपने मैनेजमेंट स्कूल ऑफ मैनेजमेंट स्टडीज़ को धन्यवाद करती हूँ कि आपने मुझे बुलाया. धन्यवाद. Thank you so much, ma'am. This was an inspiring lecture, and you talked about updating the slides which have been scribbled, but we would like to keep it that way because that was a kind of leadership, you know, that was kind of trying to adapt to the changing, the crisis situation and how you can switch over immediately to a different format.
So this was really inspiring and encouraging and motivating for us. And we'll just, I'll just welcome my Honorable Vice Chancellor, Professor Naheshwar Rao, who's been a true leader for all of us, and we are able to do this kind of program because of him. Welcome, sir, and we are now in conversation with the Honorable Dr. Kiran Bedi, ma'am, and Professor Naheshwar Rao, sir. Very nice. Of course. You inspired all of us. You are a real motivator. Of course, I am a student of management, but the way you explain the things to us is an eye opener to many of us. And we are fortunate that you are associated with our university also. And the way you told the things to us, chase the people who are listening to you and my own faculty, my own learners, they all will be benefited immensely. And the simplicity which you are having, because yesterday I talked to you, the way you express your happiness, the way you have got your affectionate love for the ignorant, and we really feel elevated, every one of us. Right now, our family consists of 35 lakh people. More than 30 lakh learners, 4 lakh alumni, and around 1 lakh our study centers, regional centers, and our own employees. So it is a big family, but we all feel proud of you because you remembered all of us and you loved all of us. And that love is a great source of inspiration to us. I cannot ask any questions to you. Cannot even make any conversation to you because you are such occupying such a big chair. No. Pay my regards only. The things which you feel about us, it's a treasure for us. It's a bonus for us. And we all owe from our heart to you the way you showered your affections, you showered your expressed your words, your kind words of wisdom, they are really a great source of inspiration for us. The only thing which I can say, if you can give us any direction, especially to you, that how to move ahead. Because now, in 10 years back or 15 years back, when you were seeing the IGNU, and now you are seeing the IGNU in 2020, and you have to visualize something for 2025 or 2030 for IGNU. Do you have anything to suggest to all of us? Because we still want to learn from you. And your wisdom, your vision, because you are the true leader who translated your vision into reality. So we will definitely be benefited by your words of wisdom. If you can share something about our future, how to go for it. Because through that we can definitely be an advantageous position, because right now we are the biggest university in terms of student strength in the world. So maybe your blessings will help us to move ahead in a much better way. So can you throw some light on that? That is the thing which you want to learn from, more learning from you. Doctor sir, maine ye dekha hai ki jo vyakti student life mein padhte hue learns to give and share, वो better व्यक्ति बनता है, ना कि सिर्फ यही चिंता करे कि मेरे लिए क्या होगा, मेरा क्या होगा, मुझे क्या मिलेगा. I think from taking to giving. और अगर आपके पास लाखों students हैं डॉक्टर साहब, आप सबके लिए एक चीज अनिवार्य कर सकते हैं एज अ रूल कि इतने नंबर आपको गिविंग के मिलेंगे. आपने गिव क्या किया एज अ स्टूडेंट, चाहे आपने कम्युनिटी की गिविंग की, किसी इंस्टीट्यूशन के साथ जाके सेवा की, किसी जरूरतमंद को जाके समय दिया. मैं पैसे की बात नहीं कर रही सर, पैसा तो मम्मी डैडी की जेब काट सकते हैं. अपना समय कहाँ दिया आपने, कितने घंटे, सो मेनी आवर्स यू विल ग्रो एज अ पार्ट ऑफ योर एजुकेशन. इतने घंटे यू विल सर्व
some cause, whichever cause you have, and give us evidence of that. You can imagine 35,000 volunteers aap market mein chhod denge. 30 lakh, aap sorry keh rahe hain, 35 lakhs. Aap 35 lakh volunteers, IGNOU volunteers will spread around the world. You will say, before we deliver the certificate to you, you will also tell us, where is so many hours you spent? Koi kahega, I served my parents. I looked after my aging and ailing grandmother. I nursed her. I looked after my neighbor, or I gave education to my child, to another child who was needing me. क्योंकि समाज में जरूरतें अलग अलग होती हैं, हर एक के नजदीक, और दूर जाने की जरूरत नहीं है. यू डोंट हैव टू गो टू अनदर सिटी. इफ यू कैन ब्रिंग इन वॉलंटरिज्म, वॉलंटरीज इन गिविंग एंड गिविंग बाय टाइम, नॉट मनी, बिकॉज टाइम इज मोर प्रेशियस देन मनी. टाइम अपनी अपना है, पैसा तो दूसरे का भी हो सकता है. अभी कमाया तो है नहीं, तो आपका पैसा तो है नहीं, आपको तो चुभेगा ही नहीं. देंगे आपको चीज, सेक्रीफाइस करेंगे, इसके बदले मैं ये करूंगा, चाहे वो कुछ भी अच्छा लगे. आई थिंक यू कैन ट्राई दिस इज एन आउट दैट IGNOU इंट्रोड्यूसेस वॉलंटरी सर्विस एज एन एसेंशियलिटी ऑफ द फाइनल सर्टिफिकेशन. वट एवर द कॉज इज डियर, यू गिव इट बेस्ड ऑन एविडेंस, विच मीन्स योर फोटोग्राफ एंड वन पेज नोट एंड सम सर्टिफिकेशन दैट दे एक्चुअली डिड. फॉर इंस्टेंस, लेट अस से मैं एक उदाहरण देती हूँ. मान लीजिए जैसे दिल्ली में मेरी दो एनजीओज हैं, दो एनजीओ. आप जाओ उनकी एनजीओ की वेबसाइट में, कहिए मैं कुछ सिखा सकती हूँ, मैं कुछ करा सकती हूँ, मैं ये स्किल सिखा सकती हूँ. हमारे पास कई वॉलंटियर सिंगापुर से हैं डॉक्टर राव, जो इंग्लिश स्पीकिंग सिखा रहे हैं, बच्चों को इंग्लिश स्पीकिंग सिखा रहे हैं. सिंगापुर से वॉलंटियर्स इंटर्न्स, सो दे आर इंटर्न्स. दैट मीन्स यू एनकरेज देम टू बिकम इंटर्न्स. जैसे कि यूनिवर्सिटीज में मीडिया के हैं, मल्टी मीडिया के हैं, डिजाइनिंग के लिए, टेक्नोलॉजी के लिए, आस्क देम टू डू प्रैक्टिकल वर्क. लेट देम चूज द स्कूल, द एनजीओ, द ऑफिस, बट मस्ट सो मेनी आवर्स ऑफ टाइम. अगर आप कहें अपने सब्जेक्ट या अपनी हॉबी का ले लें, गांव में कर लो, स्वच्छता में कर लो, का आप पानी पेड़ लगाने में कर लो. इट कैन बी एनवायरमेंटल, इट कैन बी सोशियोलॉजिकल, इट कैन बी इकोनॉमिक, इट कैन बी सोशल, इट कैन बी एनीथिंग, इट कैन बी फैमिली, इट कैन बी एंटरप्रेन्योरशिप, कुछ ना कुछ. आप उनको बोलो अपने मन की बात को फॉलो करो, और इतने आवर्स एज अ पार्ट ऑफ योर ग्रोथ. ऑफ IGNOU इंट्रोड्यूसेस वॉलंटरिज्म एज एन इंटेग्रल पार्ट ऑफ द degree. And if you see, that means so many lakhs overnight, the country and the world over will have volunteers. बहुत बड़ी बात आपकी कही है. नीति जी, कुछ बच्चे कुछ पूछना चाहते, अगर एक दो बच्चों से बात करा दे. मैडम बहुत अच्छा लगता है, उन्होंने कहा भी काम से कि वो बच्चों से भी बात करना चाहते. अगर कोई क्वेश्चन किसी का लग रहा हो तो आप ना मैडम के सामने रखें, भी अच्छा लगेगा. She will also feel. So yesterday she was telling me, can she be allowed to speak to learners also? ज्यादा तो नहीं, एक या दो देख लीजिए. हम लोग को सुनने के लिए, हम लोग सीखने के लिए, हम लोग को वी हैव लर्न लॉट फ्रॉम हर. एंड द वे शी आर्टिकुलेटेड, हमारे यहाँ दो इसी साथ बैठे हैं, वो भी बहुत तारीफ कर रहे थे. ईच वन इज रियली बेनिफिटेड बाय योर वर्ड्स ऑफ दिस. बच्चों से अगर पूछ लीजिए एक दो बातें तो अच्छा रहेगा. निशा, कैन वी हैव सम क्वेश्चंस फ्रॉम द पार्टिसिपेंट्स? Okay, I'll just ask people who have raised their hands. Right. See, I'll allow them to. This is Ravi Raj. Ravi Raj ji, aap puch sakte hain. Please apne aap ko unmute kar lijiye aur please puchiye. Yes, ma'am. First of all, good evening, ma'am. Ji. And thank you very much to Sponar Sabha, the leadership quality. Ji. My name is Ravi Raj. I am a student of political science in IGNOU. My question is, after the war between Athens and Sparta, evolution of nation state happened from city state. Then slowly we moved towards the globalization. In this modern era, we see America themselves established a global leader. But after 2008 crisis, we have seen a degradation in leadership quality of America since America quit out from Transatlantic Treaty, Paris Climate Accord 2015, and also in this COVID-19 scenario. We have also seen that America has not shown their leadership quality.
we have seen most of the countries, slogan is nation first. So whether we are looking towards deglobalization, and in this scenario where we are facing a lot of domestic challenges, what should India took steps to tackle the world issues and challenges? Thank you, ma'am. As I see today, India is on track. India is following the very good middle path. It is neither going extreme right, nor is it going extreme left. It is following the middle path. It is connecting with the rural communities. It's encouraging Atmanirbharta. Atmanirbharta ka matlab hai ki aap aur local, vocal for local. Ye badi zabardast policies hain. इंडिया की ये दो पॉलिसीज आत्मनिर्भरता और वोकल फॉर लोकल मींस आप जहां पर भी हैं आप ग्रो कर सकते हैं. ये नहीं कह सकते कह रहे कि शहर को आओ भागे. और साथ साथ आज जिस तरीके से इंटरनेट का विचार हो रहा है, ये जो प्रधानमंत्री प्रोग्राम्स नए नए आ रहे हैं, ऑप्टिक फाइबर हर एक ही गांव, और यहां तक कि एक चाय वाला दुकान वाला भी आप इंटरनेट सेल कर सकता है अब आपको और कुछ महीनों में, विच मींस आप एवरीबॉडी इज कनेक्टेड विद द इंटरनेट. तो दुनिया तो आप आपके हाथ में है. यू आर इंटरनेशनल ऑल्सो एंड नेशनल ऑल्सो एंड लोकल ऑल्सो. यू कैन चूज वॉट यू वॉन्ट टू डू. I think India is going by the middle path and it is empowering every citizen of this country. At one point, the largest democracy of the world. Aur abhi tak 2040 tak stabilize karna hai isne. To is mera kya hai India? India ka sirf ek hi zarurat hai is waqt ki iska har yuva apni zimmedari pehchane aur apne haqon ko le. Lekin iske liye kanoon tod ke nahi. लेकिन जिम्मेवारी निभा के आप देखोगे हर एक के लिए काफी कुछ होगा. इंडिया इज गोइंग टुवर्ड्स द राइट पाथ. थैंक यू मैम. मैं एक क्वेश्चन पूछ सकती हूँ? आपके वाइस चांसलर साहब की परमिशन चाहिए. So go ahead. आपके वाइस चांसलर साहब कह सकते हैं तो हाँ. मेरे पास समय आपके लिए है, आपने भी मुझे दिया, मैंने भी आपको दिया, तो दोनों का ये अरे देश का समय है साहब, आपका भी और मेरा भी. थैंक यू सो मच. मैं एक एचआर की स्टूडेंट हूँ, अभी एचआर पढ़ाती हूँ, बट प्रैक्टिकली ऑलवेज फेस द सिचुएशन वेयर वी वांट टू कम्युनिकेट विद आवर लीडर. I'm not specifically telling anybody, but in various situations, when I was a student also, for some reason, we don't communicate. Is it the problem with the leader's skills or our skill of communication? What would you suggest? Still, we have to see many such incidents where we need to communicate that we are not comfortable with your leadership style. But we don't do that, maybe because of our culture of not opening up. We'd like to have your... The leader is the gatekeeper. The leader is the gatekeeper and he has to unlock that gate. So therefore, a leader has to take the initiative and say he's welcome. He welcomes communication. And once he welcomes communication, he can have his own strategies, and strategies can be technology driven and in person driven. But leadership, that's a leadership style. If it's a communicative style, if it's a transformative style, if it's a sharing style, he will open. But if it is a hierarchical style, he may not. So that depends on the style of leadership and the person. Right. Nisha, we can have one more question and then we can just hand over to sir. Okay. I think madam ka time for a moment, right? I got a message from her secretary also. So we should, go ahead, last ask the last question. Sir, ka bhi ek baar bole lete, then we can find. Nee, ji sir. We are the learning, और मैडम का जो हर हाइजेस ने हम लोगों को टाइम दिया, इट इज अ ग्रेट अपॉर्चुनिटी फॉर ऑल ऑफ अस, और हम लोग फिर उनसे कभी रिक्वेस्ट कर लेंगे, शी कैन स्पेयर टाइम फॉर अस, एंड इट्स अ रियल ग्रेट डे फॉर ऑल ऑफ अस, एटलीस्ट फॉर 39
35 lakh our family members. They all are staying, representing the country and staying all over the globe. At least I can say 10 to 15,000 people, they are out of India also. They are, and they will be seeing it also, because we are trying to have it through our live Nandarshan channels also. Right now it is live and it will again re-telecast. So now I think we have to thank her, because she is a great source of inspiration to all of us. Thank you so much, sir. I would just like to mention here is that as of now, 2700 registrations we got through Zoom. Many participants are connected through YouTube, the Igno Podcast channel. We are connected through Gyan Darshan and Gyan Vani Live, madam. And it is always a source of inspiration, and you have been a role model for me personally. And I still remember that for girls of my age that time, Dr. Kiran Bedi was a role model and is a role model and will be a role model always. And we would like to thank you so much for all the time, all the inspiration, all the motivating words you have said. And I would just request my colleague, Professor Nayantara Pali, to offer the vote of thanks. Nayantara. Nayantara, unmute. नमस्ते. मैं इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मुक्त विश्वविद्यालय और सभी प्रतिभागियों की तरफ से माननीय डॉक्टर किरण बेदी का असीम आभार व्यक्त करती हूँ, जिन्होंने अपना बहुमूल्य समय इस कार्यक्रम के लिए दिया. इट इज रियली एन ऑनर फॉर ऑल ऑफ अस एंड इंडीड ए मेमोरी टू बी चेरिश्ड फॉरएवर इन द इग्नो फ्रेटर्निटी. ये अत्यंत सौभाग्य का विषय है. मैं और मेरी सहकर्मी प्रोफेसर नीति अग्रवाल, माननीय कुलपति महोदय प्रोफेसर नागेश्वर राव सर का भी आभार व्यक्त करते हैं, जिनके निरंतर प्रोत्साहन और दिशा निर्देश के बिना ये कार्यक्रम संभव नहीं था. हमारे सभी संकुलपति, सभी विभाग प्रकोष्ठ के निदेशकों का सहयोग देने के लिए दिल से आभार. श्रीमती आशा गुप्ता का इस कार्यक्रम के कोऑर्डिनेशन के लिए मैं आभार हूँ. हार्दिक आभार इस EMPC और हमारे CPRO श्री राजेश और डॉक्टर निशा सिंह का अमूल्य सहयोग के लिए भी हम आभार है. अंत में हार्दिक आभार हमारे सभी पार्टिसिपेंट्स और व्यूअर्स का, जो लोग अलग अलग मीडियम से, जैसे कि नीति अभी कह रही थी, फेसबुक लाइव, यूट्यूब लाइव, ज्ञान दर्शन, ज्ञान वाणी और इवन मैडम का फेसबुक लाइव और राजनिवास लाइव, सारे मीडियम यूज करके थाउजेंड्स एंड थाउजेंड्स ऑफ व्यूअर्स आर वॉचिंग. उन सबके लिए हमारा स्पेशल थैंक्स. नमस्ते. जय हिंद.